हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल कायाकृति में। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके साथ सर्दी खांसी के लिए एक बहुत ही आसान सा घरेलू उपाय और नुस्खा शेयर कर रही हूँ, जिसका यूज़ करने से आपको 1 से 2 दिनों के अंदर ही सर्दी खांसी से राहत मिल जाएगा। दोस्तों, सर्दी खांसी की समस्या से अक्सर लोग परेशान रहते हैं। बच्चे हो या बड़े, हर कोई इस समस्या से परेशान रहता है और ख़ासकर जिनकी इम्यून पावर कमज़ोर होता है, उन्हें तो इस समस्या का सामना ज़्यादा करना पड़ता है। मौसम में थोड़ा सा भी परिवर्तन होने पर उन्हें सर्दी खांसी की समस्या हो जाती है। दोस्तों, सर्दी खांसी की समस्या होने पर बार बार एलोपैथी दवाओं के सेवन से हमें बचना चाहिए, क्योंकि हमारे किचन में ही बहुत सारे ऐसे खाद्य पदार्थ मौजूद होते हैं जिनका यूज़ करके हम सर्दी खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, सर्दी खांसी की समस्या होने पर हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे हमें कभी भी ठंडा पानी नहीं पीना है, हमें जब भी पानी पीना है हमेशा गर्म पानी पीना है। इसके साथ ही आप ठंडे खाद्य पदार्थों के सेवन से भी बचिए। तो दोस्तों, देखते हैं इस नुस्खे को बनाना कैसे है। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे में जो सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा दीजिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा। तो इस नुस्खे को बनाने के लिए मैंने लिया है 1 इंच अदरक का टुकड़ा। दोस्तों, अदरक में ढेर सारे विटामिन और प्रोटीन के गुण मौजूद होते हैं। इसके साथ ही अदरक की तासीर गर्म होती है, जो हमारे शरीर को गर्माहट देता है और हमारे शरीर से ठंडक को दूर हटाता है। तो दोस्तों, मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इसे अच्छे से धोकर मैंने साफ़ कर लिया। अब आप इसे या तो क्रश कर लीजिए या फिर इसे अच्छे से कूट लीजिए, क्योंकि हमें इसका रस चाहिए। तो ये देखिए, मैंने इसे कूट लिया है। एक स्ट्रेनर की सहायता से मैं इसे छान लूँगी। ये देखिए, मैंने इसे छान लिया है। ये देखिए, हाफ चम्मच अदरक का रस है। दोस्तों, हाफ चम्मच अदरक के रस में हमें हाफ चम्मच शहद ऐड करना है। दोस्तों, शहद में भी ढेर सारे एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जो सर्दी खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसके साथ ही अदरक का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा कड़वा होता है, तो जब मैं इसमें शहद ऐड कर दूँगी तो ये इसके टेस्ट को अच्छा कर देगा, ताकि हम इसे आसानी से पी सकें। चम्मच अदरक के रस में आपको हाफ चम्मच शहद ऐड करना है और इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए दोस्तों, मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अगर छोटे बच्चे को दे रहे हैं तो 1 चम्मच से थोड़ा सा कम देना है आपको, और अगर बड़े को पीना है तो भर के 1 चम्मच आपको पी लेना है। दोस्तों, इसे जब भी पीना हो तो आप तुरंत बनाइए। इसे बना के स्टोर करके आपको नहीं रखना है। दोस्तों, इसे 1 दिन में 3 बार आपको लेना है। एक बार सुबह, एक बार दोपहर को और एक बार रात को सोने से पहले। इसको पीने के बाद 10 से 15 मिनट तक आप कुछ भी मत खाइए और ना ही कुछ पीजिए। दोस्तों, इस नुस्खे को आप यूज़ करिए, आपको 1 से 2 दिनों के अंदर ही आपको राहत मिल जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नमस्ते।